ज़रा देखिए मेरे रब करीम ने कानून क्या बयान किया। फरमा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान ने मौत का जायका चखना है। ये पहले ये जुमला कहा और इसी से मिलता जुलता जुमला आखिर में कहा और दरमियान में क्या कहा। फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान ने मौत का जायका चखना है। व नबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, फरमाया हम तुम्हें आजमाएंगे भलाई के ज़रिए भी और बुराई के ज़रिए हम तुम्हें आजमाएंगे। व इलैना तुरजाऊन, और तुम्हें हमारी तरफ ही लौट के आना है।